आणि आता आम्ही तुम्हाला एक धक्कादायक बातमी दाखवणार आहोत वजन कमी करण्याच्या शस्त्रक्रियेत डॉक्टरांनी हलगर्जीपणा केल्यामुळे गेल्या दोन वर्षांपासून एक इंजिनियर महिला अंथरुणाला खेळून आहे या प्रकरणी दोन डॉक्टरांवर डेक्कन पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आलाय नेमकं काय घडलंय पाहूयात आमचे प्रतिनिधी राहुल कुलकर्णी यांचा स्पेशल रिपोर्ट मस्त फिरायचं भरभरून जगायचं आयुष्यावर भरपूर प्रेम करायचं अज हॅपी गो लाईफ जगणाऱ्या उज्ज्वला कांबळे हे सगळे फोटो बघून त्या किती हौशी आहेत हे तुमच्या अगदी सहज लक्षात येईल उज्ज्वला कांबळे व्यवसायानं इंजिनियर खराडी मधल्या एका कंपनीत क्वालिटी इंजिनियर म्हणून काम करायच्या पॅकेज तीस ते बत्तीस लाखांच्या घरात आय एका जागी बसून कामामुळे लग्नानंतर त्यांचं वजन वाढत गेलं चौऱ्याऐंशी किलो वजन झाल्यावर वजन कमी करण्याचे प्रयत्न सुरू केले वासेव पुणे आय शिफ्ट हुई और फिर धीरे धीरे उनका वेट बढ़ रहा था नहीं नहीं एक्चुअली मेयर मेरी काफी एक साथ तो पुणे में 2013 से ले रहे हैं उसके बाद फिर उनको जब आईटी में काम करने के बाद उनका फिर धीरे धीरे उनका वेट बढ़ने वेट लगा बढ़ने लगा। आ, तो एक सिटिंग जॉब था ना हाँ। तो उसकी वजह से वेट बढ़ा हाँ। तो शादी के समय उनका वेट क्या था शादी के समय उनका वेट आई थिंक के तो एटी हो गया हाँ। आपने किया कि ये वेट की करनी है? सर्जरी है है नहीं।, नहीं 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 के लिए सिर्फ करना है। क्योंकि हमने पे एक नेहा उनसे भी हमने ट्रीटमेंट लिया था पर उनका ट्रीटमेंट वो करते थे पर डॉक्टर कहना कि की आपका जो फैट है वो बर्न नहीं होता मतलब कुछ भी कर लो आपको वो फैट बर्न नहीं होता है तो फैट कम नहीं होगा आपको सर्जरी ही करना पड़ेगा

आ, वहाँ पे हम लोग गए प्रीति से हुआ था प्रीति उनका मैनेजर है उनसे बात हुआ था और प्रीति उस समय हमें लगा कि वो डॉक्टर है पर जब पुलिस को उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया था तो उसमें उनका एडुकेशन ट्वेल्थ पास मिला अरे लड़की तो उन्होंने मेरे वाइफ काउंसलिंग किया था शस्त्रक्रियेनंतर आता उज्ज्वला यांची ही अवस्था पहा सोळा ऑक्टोबर दोन हजार बावीस ला उज्ज्वला यांच्यावर लिपो शस्त्रक्रिया करून साडेचार लिटर फॅट काढण्यात आलं पण शस्त्रक्रियेनंतर उज्ज्वला अत्यवस्थ झाल्या तातडीनं खासगी रुग्णालयात दाखल करण्यात आलं शस्त्रक्रिया करताना भूल दिल्यानंतर नाडीचे ठोके रक्तदाब कमी झाला प्राणवायूचा पुरवठा न झाल्यानं मेंदूला इजा झाली या लखने मेरी को तीन सर्जरी के लिए के गया था और सर्जरी में ले जाते समय उन्होंने क्या किया था कि मेरी वाइफ का सिग्नेचर जो कंसर्ट फॉर्म रहता है ना वो मेरी वाइफ का ऑपरेशन थिएटर के अंदर और मुझसे बाहर में लिया गया था और उस फॉर्म के बारे में मुझे कुछ बताया भी नहीं गया था की क्या है कंसर्ट फॉर्म फिर तीन बजे सर्जरी में लेने जाने के बाद चार बज के पंद्रह मिनट पर जो ऑपरेशन थिएटर से एक आदमी बाहर आता है आपके उसने कुछ मेडिसिन बोलते हैं कि मुझे मेडिसिन बाहर से लाना है तो हम लोग संजीवनी हॉस्पिटल से उनको मेडिसिन लाके दिए थे डॉक्टर ने पांच बजे बोला कि इनका ऑपरेशन कम्प्लीट हो गया और उन्होंने मुझे फैट कितना निकाला उसका फोटो निकाल के उन्होंने दिया, okay. दिया था ठीक है। पर छह बजे कि तो फिर उन्होंने बोला की अभी नहीं रही है तो हमें सहयादी शिफ्ट करना पड़ेगा पर उन्होंने एम्बुलेंस जो बुलाया वो साढ़े सात बजे बुलाया मतलब पांच से लेकर साढ़े सात के बीच में इनको प्रॉपर मेडिसिन अगर इनका कुछ दिक्कत था तो समय वो हॉस्पिटलाइज़ेशन uh, करते थे शायद तो ये ऐसा कंडीशन कौन सा था, से था ये? ये स्या, हमने सहयाद्री शिफ्ट ये, किया था अपने जो लिपो का क्या? क्लिनिक प्राइवेट लिमिटेड नहीं, नहीं, मतलब किया था right. हाँ। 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 तो फिर हमने डेक्कन में सहयाद्री में सयाद्री में दो दिन आईसीयू में रखा दो दिन के बाद मुझे डॉक्टर ने बात किया वहां के सहद्री के इनको हेपोक्सा ब्रेन इंजरी हुआ है लेकिन उस समय मुझे डॉक्टर ने जब शिफ्ट कर रहे थे तो डिजायर क्लिनिक के डॉक्टर ने मुझे कुछ नहीं इन्फॉर्मेशन दिया सिर्फ बोले कि से उठ नहीं रही है हम इसको शिफ्ट करेंगे और दो दिन के बाद अठारह अक्टूबर दो हजार बाईस को मुझे मालूम चला कि इसका ब्रेन डेमेज है तो सुसुन हॉस्पिटल ने उनको एक लिखित दिया है आ, रिपोर्ट में कि जहां पे इन्होंने ऑपरेशन किया वो गलत है वो वहां पर ऑपरेशन कर नहीं सकते कहा लेकिन इनका जो सक्सेशन हुआ हाँ। पेट पेट चर्बी से। से हाँ। हाँ। तो ये अभी आपने ये की ऐसा कर ही नहीं सकते थे नहीं ऑपरेशन मतलब उनको परमिशन ही नहीं है ऑपरेशन करने का क्योंकि फैसिलिटी नहीं है बिना वो इलीगल काम कर रहे वहाँ पे उनको उनका एडुकेशन सही है और जहाँ पे वो कर रहे है वो गलत है उज्वला गेली दोन वर्ष फक्त डोळ्यांची उघडझाप करतात बोलणं बंद आहे उज्वला यांचे पती बिरेंद्र कुमार मूळचे बिहारचे पण जन्मापासून वर्ध्यात राहणारे तेही इंजिनियर आहेत उज्वला जगवण्यासाठी बिरेंद्र कुमार शक्य ते सगळे प्रयत्न करतायत घरातले सगळे दागदागिने गाड्या विकून सत्तर लाख खर्च करून उज्वलावर खाजगी रुग्णालयात उपचार केले उपचारानंतर ही प्रकृतीत सुधारणा होत नाहीये ललिताबाई ह्यांचं सगळं तुम्हाला इथं बेडवरच करावं लागत असत बेडवरच करतो खायला काय देतात त्यांना नाही खिचडी त्यांना काही कळत का आपण काय बोलतोय कुणाशी बोलतोय मी काय त्यांच्याशी बोलत नाही ते देते त्यांना किती वेळ त्यांना देतात ते एकदा अर्धा म्हणजे पाऊन गालाच द्यावं लागतं आणि पाणी द्यावं लागतं म्हणजे टायमवर दोन दोन तासांनी द्यावं लागतं सकाळी पंच करावं लागतं पण मग त्यांचं शी शो सगळं तुम्ही सांगा पर... सगळं करावं लागतं आणि टाईप पण असतं कधी कधी मग इनिम बिनिम द्यावं लागतं सगळं करावं लागतं उज्ज्वलाचे छत्तीस वर्षांचे पती बिरेंद्र कुमार शर्मा यांनी उज्ज्वलावरच्या चुकीच्या उपचाराविरोधात लढा दिलाय ससून तपासणी करून चुकीच्या गोष्टी घडल्याचा अहवाल दिल्यावर डेक्कन पोलिसात डॉ प्रशांत यादव आणि डॉक्टर नागे यांच्या विरुद्ध गुन्हा दाखल झालाय वजन कमी करायचं आणि आनंदात बागडायचं उज्ज्वलाच्या या स्वप्नांचा चक्का चोर झालाय राहुल कुलकर्णी एनडीटीव्ही मराठी